Myself, Dr. Vijay Gupta, running my विजयांजलि हॉस्पिटल at इंग्लिश लाइन कैंट वाराणसी। मैं आप सब दोस्तों को आज एक ज़रूरी सूचना देना चाहता हूँ। इस बदलते मौसम में जो ये बदलाव हुआ है, ऐसे बहुत सारे इस मौसम में जो बदलाव हुआ है, इसकी वजह से बहुत सारे बच्चे जो है इस तरह के आ रहे हैं कि जिनको रोज़ खांसी आ रही है और लगातार खांसी आ रही है। ये जो खांसी है वो थोड़ा देर ठीक हो जाता है, फिर दवा लेता है बंदा, फिर ठीक हो जाता है, फिर दवाई लेता है, फिर शुरू हो जाता है। पेरेंट्स बहुत परेशान रहते हैं कि ऐसा मेरे बच्चों को क्यों हो रहा है, क्यों ये खांसी बदलते मौसम में बार बार हो जाती है, क्यों ये खांसी एक बार स्टार्ट होती है तो जो 2 से 3 दिन के लिए चलना चाहिए वो 20 से 25 दिन लग जाते हैं ठीक होने में। खांसी दवा लेते हैं तब भी वो पूरी तरह आराम नहीं रहता और बराबर रहता है। कुछ बच्चों का ये कंप्लेन होता है कि जैसे ही हम कुछ आइसक्रीम खाते हैं या कोई भी चीज़ फ्रिज से निकालते हैं और वो खा लेते हैं, जैसे या ठंडा पानी पी लेते हैं या कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं, तो मैं एकदम मेरा गला बैठ जाता है, आवाज़ नहीं निकलती, सांस लेने में दिक्कत होती है। ये समस्या बड़ा कॉमन है। ये भी समस्या है कि उनके पेरेंट्स को भी ऐसा होता है। ऐसे बच्चों को ज़्यादातर ये देखा गया कि सोते समय इनकी नाक में आवाज़ भी आती है और नाक बंद हो जाती है, जिसकी वजह से ये बच्चे चिड़चिड़ा होते हैं। तो हम आप लोगों को इस विषय में जानकारी देना चाहते हैं कि केवल इसको सर्दी जुकाम ना समझा जाए। जिन बच्चों को कोई भी एक सर्दी का और जुकाम का अटैक लंबा चलता है, जिनको लगातार खांसी आ रही हो या जिनको खांसी के साथ 3 दिन खांसी आने के बाद चौथे दिन 5वें दिन से सांस फूलने लग जा रही हो, ऐसे बच्चों को ब्रंकियल अस्थमा भी हो सकता है या अभी स्टार्टिंग अस्थमा हो सकता है, जिनको आगे चल के अस्थमा की या दमा की शिकायत हो सकती है। तो इसमें घबराना नहीं है। हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि इसमें जो भी आपके फिजिशियन या डॉक्टर या बाल रोग विशेषज्ञ जो भी आपको ड्रग प्रिस्क्राइब करते हैं, वो यूजुअली जो है इनहलर फॉर्म में होता है, जो इनहलर के द्वारा दिया जाता है। अब ये यूजुअली होता है क्या है कि जैसे आप आते हैं हमारे यहाँ और हम दवा लिख के देते हैं, सिरप से बच्चे को आराम मिल जाता है, तो आप सोचते हैं कि हमारा बच्चा ठीक हो गया और अब हमें ज़रूरत नहीं है, आप बंद कर दें। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि बीमारी तब भी चलती रहती है जब आप दवा बंद कर देते रहते हैं। बस आपका बच्चा कंप्रोमाइज़ करता रहता है लगातार, और वो कंप्रोमाइज़ क्या करेगा? ठंडा पानी नहीं पिएगा, ठंडे पानी से नहाएगा नहीं, दौड़ना नहीं बंद कर देगा, किसी खेल कूद में भाग लेना बंद करेगा, सीढ़ियों पे जाने से बंद कर देगा, सीढ़ियों पे चढ़ना बंद कर देगा, रनिंग नहीं करेगा, साइकिलिंग नहीं करेगा। ये सब समस्याएं जो है आपको आती हैं। आपको समझ में आएगा कि अब हमारा बच्चा उतना तेज नहीं दौड़ता, उतनी चीज़ों में पार्टिसिपेट नहीं करता जितना। ये डिपेंड करता है कि कितनी सीवियरिटी है आपकी डिजीज की। ऐसा भी होता है ये बच्चे दिन भर ठीक रहते हैं जब चलते फिरते रहते हैं, और रात को ये जब होते हैं तो खांसने लगते हैं। एक बार खांसी स्टार्ट होती है तो बहुत देर तक चलती है। ऐसा भी होता है सुबह उठ के खांसी आ सकती है, एक बार खांसी आती है तो बलगम के साथ आ सकती है, फिर वो दिन भर वो ठीक रहता है बच्चा। तो इसका प्रेजेंटेशन कई तरीके से है, और कभी कभी ऐसा होता है कि सीवियरिटी इस तरह की होती है कि उसकी अटैक से सांसें रुक जाती हैं और आपको इमरजेंसी में उसको भर्ती कराना पड़ सकता है। बस इस चीज़ को बताने के लिए मैंने एक मॉड्यूल लिया है कि जैसे आप देखिए ये सांस की नली होती है हमारी, और ये सांस की नली का जो है जिसमें से हम सांस लेते हैं वो इतना इसका विड्थ होता है, इतना चौड़ा होता है यूजुअली जो सांस लेते हैं। जो इन बीमारी में होता है इसमें देखिए ये वाला पोर्शन अब रेड हो गया है पूरा, और ये थोड़ा सकरा भी हो गया। तो अब जब आपका बच्चा केवल सिरप लेके उसकी छुट्टी हो जाती है, वो चला जाता है ओपीडी में, तो वो क्या करता है कि ठीक तो हो जाता है, लेकिन वो इस लेवल पे रहता है, यहाँ तक नहीं पहुँच पाता। इस लेवल पे आपको आने के लिए आपको बड़ी मेहनत करना पड़ता है, आपको दवा कुछ दिन तक देना पड़ता है। इसलिए जो है आपका बच्चा हर चीज़ को कंप्रोमाइज़ करता है, इससे ऑक्सीजनेशन नहीं होता प्रॉपर, इसलिए बार बार इसको जो है खांसी आने की प्रॉब्लम रहती है, और जो खांसी आती है वो लंबे टाइम तक चलता है। लेकिन अगर स्टिमुलस स्ट्रांग हो, मान लीजिए धूल धुआं ज़्यादा मिल जाए उसको, या उसको कोहरे में जाना पड़ जाए जैसा कि मौसम चल रहा है, साथ में मौसम ठंडा हो, और साथ में एक इन्फ्लुएंजा बीमारी होती है जो सर्दी जुकाम का कारण होती है,
या कोविड ही है, तो ये सब बीमारियां जो होता है इनको जो है इस सांस की नली को और सकरा कर सकता है और उसे कहते हैं अस्थमा का अटैक हो गया। वो उस परिस्थितियों में आपकी सांस की नली की देखिए ये दशा हो जाती है। ध्यान से आप देखिए, ये अब बच्चा आपका पहले इसमें सांस ले रहा होता है, अब इसमें सांस ले रहा है और इसको देखिए ये ऊपर से जिसमें स्मूथ मसल है वो भी कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, तो आपका बच्चे को सांस लेने और छोड़ने दोनों में भी दिक्कत हो सकती है और लगातार बच्चा आपका ये दिक्कत सहता रहता है और बैठे बैठे भी उसकी सांस फूलती है और गले में से और आपको लगेगा उसके सीने में एक आवाज़ आ रही है, खड़खड़ाहट आती है। आप कहते हैं हमारे बच्चे की घंटी बज रही है, लगातार सीटी सी बजती रहती है। तो ये परिस्थितियों में होता है और कभी कभी जब अस्थमा का अटैक पड़ता है और ये परिस्थितियाँ इतनी असामान्य हो जाती है या किसी ने गलत दवाई दे दी जिसमें खांसी रोकने की दवा है, तो और विपरीत परिस्थितियाँ हो जाती हैं। ऐसे में आपको भर्ती कराना पड़ सकता है या बच्चे को और कुछ ऐसे डेथ की कंडीशन भी पहुंच सकती है। इसलिए इस बीमारी को आपको क्या ध्यान से देखना है, समझना है, इसको कैसे आपको बचाव रखना है। एक तो बच्चे को धूल, धुआं और कोहरा और इस तरह के जो होता है, इस तरह का इन्वायरमेंट है, गुड नाइट है, लगातार आपने कमरा बंद कर लिया है, उसी में 4-5 लोग हैं, घुटन महसूस हो रही है, तब भी आप उसमें गुड नाइट, या कुछ लोग धुआं जला देते हैं गर्मी के लिए, वो सब आपको नहीं करना है। किसी तरीके से उसको बचाना है। दूसरी बात ये कि ऐसे बच्चों को अगर डॉक्टर उसको कहता है कि नहीं इसको अस्थमा है या वॉलरी हो गया है, वीज एसोसिएटेड लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बोलते हैं जिसको, अगर इस तरह का आपको प्रॉब्लम लगता है, अगर आपको डॉक्टर इनहेलर देता है तो इनहेलर आपको ज़्यादा लंबे टाइम से चलाना होता है। आप हमेशा इनहेलर को एक देखिए स्पेसर के थ्रू चला जाता है, इसके थ्रू दिया जाता है इस तरीके से, ताकि आप जो है एक बार दबाएं तो पूरी दवा आपके उसमें चली जाए। तो ये एक स्पेसर डिवाइस होता है, इसके थ्रू हम मेडिसिन देते हैं। और जब इसमें 2 टाइप की मेडिसिन आती है, एक रिलीवर मेडिसिन होती है जो तुरंत उसको इस स्टेज से इस स्टेज पे ला देती है ताकि बच्चा कुछ सामान्य हो जाता है। लेकिन अगर आपको इस स्टेज से यहाँ तक पहुँचना है, नॉर्मलाइज होना होता है, तो आपको ये जो इनहेलर है ये हो सकता है 6 महीने से 1 साल या उससे कहीं ज़्यादा, जैसा आपके पीडियाट्रिशियन या सांस के डॉक्टर या चेस्ट स्पेशलिस्ट आपको राय देते हैं उस तरीके से कहिए। दूसरा मेरा क्या एडवाइस है कि एक तो आप इसके अटैक से बचने के लिए आप बच्चे को कोल्ड में मत ले जाइए, आइसक्रीम मत खिलाइए, उसमें ले जाइए। लेकिन अगर आपका बच्चा प्रॉपरली दवा ले रहा है, इनहेलर लेता है, तो आपका बच्चा चाहे आइसक्रीम खाए, चाहे वो दौड़े, इन सब बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि फिर वो प्रॉपरली मेडिसिन ले रहा है और ये मेडिसिन परमानेंट नहीं है। अगर आपने समय से शुरू किया है तो समय से ठीक हो जाएगा, इसको विड्रॉल भी एक पीरियड के बाद कर सकते हैं। दूसरा मैं बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर ऐसे केसेस में जो अटैक आता है वो इन्फ्लुएंजा नाम की बीमारी या कोविड नाम की बीमारी या इस तरह की सर्दी जुकाम वाली जितने वायरस है पहले उनको अटैक होता है। ये वायरस से कुछ जो कुछ रिलीज करते हैं अपने हार्मोन और एंजाइम, जिसकी वजह से सांस की नली में इस तरह से संकुचन होता है और वो बच्चे की सांस फूलने लगती है और उसे अस्थमा का अटैक पड़ जाता है। इसको बचने के लिए हमारे पास जो है एवरी ईयरली सर्दी जुकाम के टीके भी उपलब्ध हैं। इन्फ्लुएंजा का टीका बोलते हैं उसको, और हम लोग को बराबर लगाते हैं। पीडियाट्रिशियन को ये है कि 6 मंथ और 7 मंथ पे उसको 2 डोज दिया जाता है, फिर बाद एवरी ईयरली 5 ईयर तक हम लोग को देना है। पर ये रिकमेंडेड है कि किसी भी एज में 6 महीने से लेके आप इसको 60-70 साल तक आप इसको किसी भी एज में देंगे, 1 साल तक पूरा आपको प्रोटेक्ट करके रखता है। और किसी भी तरह से आपको इन्फ्लुएंजा, बर्ड फ्लू या स्वाइन फ्लू या जो भी आप फ्लू सुनते हैं जिसमें सीवियरिटी होती है, जिसमें डेथ का खतरा होता है, वो नहीं होता है। तो आप सब लोग से गुजारिश है, अपने बच्चों को केवल खांसी सर्दी समझ के आप कहीं से दवा मत लें। अपने चेस्ट स्पेशलिस्ट या पीडियाट्रिशियन को जरूर दिखाएं। केवल मेडिकल स्टोर से दवा लेके ये इसका समाधान नहीं है। आप उल्टा दवा आपका उल्टा पड़ सकता है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि जैसे इन बीमारी में कुछ ऐसी दवाएं दी जाती है जिससे ये जो सिक्रीशन है इसको निकाला जा सके ज़्यादा से ज़्यादा, और इसको डायलेट करके यहाँ तक किया जा सके कि बच्चा सांस ले। उस ऐसी अवस्था में अगर किसी ने ऐसी दवा दे दी
जिसमें उसकी खांसी रोकने की दवा होगी तो उसके लिए हानिकारक और बहुत लीथल हो सकता है। इसलिए हर जगह से दवा नहीं ली जाती है। एक प्रॉपरली पीडियाट्रिशियन को दिखा के या चाइल्ड स्पेशलिस्ट को दिखा के प्रॉपर राय लेके उसका एक टेस्ट होता है, हम लोग टेस्ट करते हैं PFR मीटर। इससे मीटर से ये भी देख सकते हैं वाकई में बच्चा सही से फूंक के जो है ये देखा जाता है कि वो कितना पावर लगा सकता है। अगर अस्थमा का बच्चा होता है या उसको इस तरह की कंस्ट्रक्शन वाली प्रॉब्लम होती है तो वो इसमें फूंकने पे भी ये मीटर उतना ऊपर तक नहीं जाता, इसलिए इसे कहते हैं PFR मीटर। इसलिए इसको टेस्ट कराना चाहिए, या एक स्पायरोमेट्री होता है उससे भी टेस्ट हो जाता है। तो हम आपसे सिर्फ ये गुजारिश करना चाहते हैं, अगर आपका बच्चा सर्दी जुकाम जल्दी हो रहा है, उसकी सांस फूलने लगती है, या जब भी मौसम बदलते ही उसको ये सर्दी जुकाम होता है, या ऐसा हो सकता है कि जब वो खेलता हो या दौड़ता हो तब सांस फूलती हो उसकी, इन सब परिस्थितियों में, या उनके पेरेंट्स को भी नाक बंद होती है और उनको एलर्जी की शिकायत हो, तो ऐसे पेरेंट्स भी पीडियाट्रिशियन से आके मिलें, उनसे प्रॉपर राय लें, और जो भी 1 साल, 1.5 साल, 2 साल आपको इनहेलर का एडवाइज करें, उस तरीके से 2 टाइप के इनहेलर हैं उनको आप लेना स्टार्ट करेंगे। आपकी बीमारी फिर एकदम नॉर्मल हो जाएगी, आपको फिर दोबारा जरूरत नहीं पड़ेगी। धन्यवाद।